आदमियों का बस एक बेसिक नेचर ये है कि उनको कलेश नहीं चाहिए, उनको झिकझिक नहीं चाहिए, वो एंजॉय करना चाहते हैं क्योंकि ऑलरेडी वो बहुत सारी चीज़ों से गुजर रहे होते हैं। उनके ऑफिस का प्रेशर होता है, उनको ईएमआईज भरने का टेंशन होता है, उनको अचीवमेंट का टेंशन होता है, ऑफिस में जो भी इश्यूज होते हैं उन सारी चीज़ों के इश्यूज होते हैं। तो इतने सारे प्रेशर के साथ अगर घर आके भी, घर में घुसते के साथ ही अगर वाइफ टिक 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 चालू कर देगी, तो ऐसी औरत किसको पसंद आएगी? किसी को भी नहीं पसंद आएगी। तो ऐसे रिलेशनशिप ज्यादा टाइम टिकेंगे ही नहीं, खत्म हो जाएंगे।